पैसिफिक डीएम सिरप की कंपोजिशन के बारे में बात करें तो खुश्क खांसी से फौरी आराम फराहम करने के लिए इसमें डेक्स्ट्रोमिथोर्फिन है और इसमें मेंथोल होने की वजह से नाक के बंद रास्ते को फौरी खोलने में ये मदद फराहम करता है। इस सिरप की अहम बात यह भी है कि ये शुगर फ्री होने के साथ साथ अल्कोहल फ्री भी है, जिसकी वजह से शुगर के पेशेंट भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। हम सब जानते हैं कि नज़ला जुकाम या खांसी की वजह से हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी बहुत मुतासिर होती है, लेकिन अब आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब आपके पास पैसिफिक डीएम सिरप मौजूद है। पैसिफिक डीएम सिरप के बेहतरीन नतीजे को हासिल करने के लिए आप इसको शहद के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पैसिफिक डीएम सिरप खुश्क खांसी को कम करने के साथ साथ गले की सोजिश को भी ठीक करता है। अगर आपको मेरी बात पे नहीं यकीन तो आइए उन लोगों की राय सुनते हैं जिन्होंने इसकी खूबियों से भरपूर फायदा उठाया। पैसिफिक डीएम सिरप है और मेरी काफ़ी पुरानी खांसी थी, तकरीबन 2-3 साल पहले की खांसी थी, और इस शरबत के 2 बार पीने से इंशाल्लाह उसमें बहुत आराम आया। अभी मैं खांसता भी नहीं हूँ। बहुत ज़बरदस्त शरबत है ये, तो इसको इस्तेमाल करें। पैसिफिक डीएम सिरप के क्वेश्चंस के बारे में बात करें तो 2 साल से छोटे बच्चों को आपने ये सिरप नहीं पिलाना, या वो पेशेंट जो अस्थमा के मरीज हैं उनको आपने ये सिरप नहीं देना डॉक्टर के मशवरे के बगैर।